Good morning, everyone. Now, can you hear me, Rajakta? Good morning, everyone. Okay, Vedant, Suprabhat. Chaliye. So, let's begin now. We are going to start with the revision of work. So हमने last time start किया था good morning everyone, good morning students. Verb से start किया था हमने okay, so let's have a quick revision of that, then we'll move ahead. We don't need to write. हाँ अभी नहीं हमें you I think you had already written these things in your last session. No need of writing. Good morning. Okay. चलिए हम आगे बढ़ते हैं. Verb क्या होता है? वर्ब कोई भी एक्शन वर्ड होता है दैट इज वर्ब. लाइक इफ यू आर डूइंग एनी काइंड ऑफ एक्शन दैट एक्शन इज अ वर्ब. ओके वर्ब जो होती है वो फिजिकल एक्शन होता है या फिर मेंटल एक्शन होता है. फिजिकल एक्शन मीन्स सम फिजिकल एक्टिविटीज टेकिंग प्लेस लाइक स्विम राइट क्लाइम. वी हैव टू राइट दिस. नहीं मयूर यू हैड ऑलरेडी रिटन दिस थिंग्स लास्ट सेशन में हमने लिखा है. ओके तो अभी सिर्फ रिविजन कर रहे हैं हम राइट. और मेंटल एक्शन जो हम सोचते हैं लाइक to think, जो हमारे mind में चलता रहता है, to guess something, to consider, to hope, okay, और you can say like wish करना, demand करना, these things, decision लेना, okay, these are mental actions. और auxiliary verb क्या होता है? Auxiliary verb आपकी helping verbs होती है, जैसे is, am, are, और has, have, was, were, had, these all are, I can't hear you. Prajakta, I think some network issue because mic to it on hai. So maybe some network issue at your side. Or ho sakta hai kuch time baad aapko sunai dene lage. May be possible. Can't hear you. What about other students? Am I audible? Yes, no, yes, yes. Okay. So those who are not able to hear me right now, maybe some network issue, that's why. Okay, chaliye, so let's continue. Uske baad physical action humne dekh hi liya, like eat, drink, play, dance, ye physical actions hote hain. Then mental action, understand, know, learn, feel, recognize. These all are mental actions. Okay, Sharbari, maybe possible after a few minutes, aapko sunai de awaaz. Then helping verbs, no sound. But how is it possible? Because to other students it is audible. Do one thing, students, try to listen. You can do one thing, yeah, see, to others it is audible. You can do one thing, you can wait for a few minutes. That is the thing which you can do. Okay, after that helping verb, humne dekha tha, helping verb mein past tense mein was, were use karte hain. प्रेजेंट में ओके प्रेजेंट में एम आर इज यूज करते हैं. फ्यूचर में विल बी या शैल बी यूज करते हैं. उसी तरह हमने हैज हैव भी लिखा था. हैज हैव प्रेजेंट में हैड पास्ट टेंस में और विल हैव फ्यूचर में यूज करते हैं. आफ्टर दैट वी मूव टूवर्ड्स काइंड्स ऑफ वर्ब दैट इज ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव ऑब्जेक्ट के बेस पर. यस रोहन किक द बॉल इज ट्रांजिटिव और दे रन इनट्रांजिटिव करेक्ट. तो यहाँ पर आप देखिए ट्रांजिटिव क्या होता है जिसमें कुछ ऑब्जेक्ट होता है और जो आपको व्हाट का आंसर देता है और इनट्रांजिटिव जिसमें व्हाट का आंसर हमें नहीं मिलता है. ओके फॉर एग्जांपल शी सिंग्स अ सॉन्ग इज एन एग्जांपल ऑफ ट्रांजिटिव और शी सिंग्स इज एन एग्जांपल ऑफ इनट्रांजिटिव. आफ्टर दैट वी हैव सीन सम एग्जांपल्स आल्सो लाइक प्लीज कैरी द बुक्स फॉर मी. तो व्हाट टू कैरी द बुक्स. तो द बुक्स आपका ऑब्जेक्ट क्लियरली मेंशन है यहाँ पर. क्या कैरी करना है व्हाट का आंसर मिल रहा है. That means it is transitive. उसी तरह intransitive they jump. अब इसमें what का आंसर नहीं मिल रहा है that's why it is intransitive. Even commands जो होती है imperative जैसे run, sing ये भी intransitive verb में ही आते हैं. Next friend you can see over here kind of activity is given to you but okay solution is done at the same time. आपको क्या करना होता है यहाँ पर देखिए जी. सपोज करो आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है आइडेंटिफाई वेदर द फॉलोइंग सेंटेंसेस आर हैविंग ट्रांजिटिव वर्ब्स और इनट्रांजिटिव वर्ब्स. तो आप कैसे उसको पहचानेंगे. देखिए जैसे इट स्नोड द
तो यहाँ पे ऑलरेडी आई दे रखा है, आई का मतलब क्या होता है इंट्रांजिटिव, और टी का मतलब अंडरस्टैंड करो ट्रांजिटिव है. ओके, तो इट स्नोड, अब यहाँ पर हमें पता है ही मिल रहा है, तो ये क्या हो गया इंट्रांजिटिव हो गया. नेक्स्ट वी लव दैट दैट सीन, तो हमें व्हाट का आंसर मिल रहा है, एट व्हाट डिड वी लव एट दैट सीन, तो ये क्या हो गया ट्रांजिटिव हो गया. वी क्राइड, व्हाट का आंसर नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज इंट्रांजिटिव. वी डिडंट नो, व्हाट वी डिडंट नो, व्हाट का आंसर नहीं है ना, अगेन इट इज इंट्रांजिटिव. दे डाइड इंट्रांजिटिव, लेकिन द पोस्टमैन ब्रॉट लेटर्स, तो व्हाट डिड ही ब्रिंग लेटर्स, तो लेटर्स ऑब्जेक्ट मिल रहा है हमें, व्हाट का आंसर है, देयरफॉर इट इज ट्रांजिटिव. नेक्स्ट ही प्लेड इंट्रांजिटिव, क्योंकि व्हाट का आंसर नहीं है. शी सैंग अ सॉन्ग, व्हाट डिड शी सिंग अ सॉन्ग, ट्रांजिटिव ऑब्जेक्ट है हमारे पास. द बर्ड फ्लू इंट्रांजिटिव. मदर कुक्ड यमी फूड, तो व्हाट डिड मदर कुक यमी फूड, तो ऑब्जेक्ट मिल रहा है, व्हाट का आंसर मिल रहा है, इसलिए क्या हो गया ट्रांजिटिव हो गया. ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई वांट यू टू नोट डाउन दिस दीज व्हाट एवर एग्जांपल्स और काइंड ऑफ क्वेश्चन इज गिवन टू यू, आइडेंटिफाई वेदर द फॉलोइंग सेंटेंसेस, तो दिस क्वेश्चन यू नोट डाउन, एट द सेम टाइम इफ द सेंटेंसेस आर गिवन टू यू नोट देम डाउन, और उसके साथ में आप उनके सामने आई और टी दीजिए. आई का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, आई का मतलब क्या होगा इंट्रांजिटिव, और टी का मतलब ट्रांजिटिव. सो नोट डाउन दीज एग्जांपल्स. Once it is done, let me know. इंट्रांजिटिव के आगे वर्स हुआ है, आई डिडंट गेट व्हाट आर यू ट्राइंग टू से सिद्धार्थ. अच्छा ओके सॉरी, दैट शुड बी वर्क. He threw your throne. Threw throne. Shri Ratna. Okay, Ashada. He threw the ball. Transitive. Correct. She kicked in transitive. Correct. Friends, is it done? Done. Okay. Is there anyone who has not done yet? Noted. Okay.
करेक्ट है लॉर्ड. करेक्ट श्री रत्न. करेक्ट प्राजक्ता. ओके आई थिंक एवरीवन हैज डन. सो लेट्स स्टार्ट नेक्स्ट टॉपिक. होगा वो वर्ब्स रिलेटेड ही. सो दिस माय मिस्टेक. ओके ओके यस प्राजक्ता योर्स इज करेक्ट. She loved intransitive. Correct. Okay. अब स्टूडेंट्स आप आगे नेक्स्ट जो टॉपिक है उसको देखेंगे हम लोग. आगे का जो टॉपिक है उसके लिए डू वन थिंग. आज की डेट मेंशन कर दो इस टॉपिक के जस्ट बिफोर राइटिंग दिस टॉपिक मेंशन टुडेज डेट ताकि आज की डेट में फाइनाइट नॉन फाइनाइट स्टार्ट हुआ है सबको पता चल जाएगा. तो नोट डाउन टुडेज डेट फर्स्ट ऑफ ऑल. देन यू कैन नोट डाउन द हेडिंग finite verbs and non-finite verbs. Okay. Okay, so let's move ahead now. I hope all of you have written this thing. So dekhiye do verbs hum padhne wale hain ab, that is finite verb and non-finite. ओके अब ये होता क्या है उसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाती हूँ. पहले सपोज करो सेंटेंस है ही प्लेज. ओके सपोज द सेंटेंस इज ही प्लेज. अब इफ आई वॉन्ट टू चेंज द पर्सन दैट इज फ्रॉम ही आई वॉन्ट टू राइट आई देन द सेंटेंस विल बिकम आई प्ले. ओके टेंस कौन सा चल रहा है अभी. अभी हमारा जो टेंस चल रहा है इन सब में अभी चल रहा है सिंपल प्रेजेंट टेंस. ओके सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस हमने देखा है ही प्लेज और फिर हमने उसने पर्सन चेंज किया आई से सॉरी ही फर्स्ट ही था पहले हमारा जो पर्सन थर्ड पर्सन सिंगुलर था उसकी जगह हमने ही की जगह क्या कर दिया आई कर दिया. उसके बाद सपोज करो इफ आई चेंज टेंस सिंपल प्रेजेंट की जगह अगर मैं पास्ट करती हूँ तो सेंटेंस क्या हो जाएगा ही प्लेड हो जाएगा. ये काय का होगा सिंपल पास्ट टेंस. ओके अब सपोज करो इफ आई अगेन चेंज द टेंस और मैं इसमें कंटिन्यूस एड करती हूँ तो ही वॉज प्लेइंग हो जाएगा. ओके अगर मैं इसमें यू करती हूँ तो यू वर प्लेइंग हो जाएगा या मैं बॉयज करती हूँ तो बॉयज वर प्लेइंग हो जाएगा. तो आपको समझाने का फंडा क्या है यहाँ पर कि यहाँ पर जो चेंज हो रही है वो चेंज हो रही है वर्ब्स. वर्ब्स का जो फॉर्म है वो हर बार चेंज हो रहा है. यहाँ पर हमने देखा था प्लेस था. ओके यहाँ पर जो फॉर्म था वो प्लेस था. नेक्स्ट में जब पर्सन चेंज हुआ ही से आई हुआ तब क्या हो गया प्ले हो गया. फिर जब टेंस चेंज हुआ तब क्या हो गया प्लेड हो गया. अगेन टेंस चेंज होने पर वॉज प्लेइंग हो गया. फिर टेंस के साथ में पर्सन चेंज हुआ वर प्लेइंग हो गया. सिंगुलर से प्लूरल हो गया तो वर प्लेइंग हो गया. दैट मीन्स जो वर्ब है वो क्या हो रही है वो चेंज हो रही है अकॉर्डिंग टू नंबर अकॉर्डिंग टू पर्सन और अकॉर्डिंग टू टेंस. अगर इन तीन चीजों के कारण तीन चीजों में से किसी भी एक के कारण टेंस के कारण चेंज हो या फिर पर्सन जैसे फर्स्ट पर्सन में दूसरा था थर्ड पर्सन में कुछ और था या फिर नंबर के हिसाब से अगर वर्ब में चेंजेस आते हैं मेन वर्ब में तो वो वर्ब कौन सी कहलाएगी आपकी. नहीं लास्ट लाइन में कुछ भी नहीं था. इट वॉज जस्ट द हेडिंग श्रीरत ने. आई विल शो यू दैट वन मोर टाइम. ओके मैंने लास्ट लाइन में कुछ नहीं शो किया. दिस इज द फर्स्ट लाइन विच आई एम एक्सप्लेनिंग. ओके तो ये फर्स्ट लाइन ही है. इसमें मैंने बस ये एक्सप्लेन किया है कि जो वर्ब्स अकॉर्डिंग टू टेंस या पर्सन और नंबर के हिसाब से चेंज होती हैं उन्हें हम कहते हैं फाइनाइट वर्ब्स.
ये आपकी मेन वर्ब भी होती हैं, इसे आप मेन वर्ब भी कहते हैं. दैट मीन्स आई कांट हियर यू, प्लीज टाइप. फ्रेंड्स जस्ट अ मिनट प्लीज. I think Prajakta already tried to rejoin it, but zara try kar lo aap. And just a minute, please. Lockdown. फ्रेंड्स विल एनी वन ऑफ यू डू मी अ फेवर, अगर कुछ प्राचकता पूछती है क्योंकि उसको आवाज़ नहीं आ रही है, तो एटलीस्ट आप में से कोई उसको जवाब दे दे प्लीज़, क्योंकि फिर बार बार मुझे स्क्रीन हाइड करनी पड़ेगी इसलिए. ओके थैंक यू. ओके फ्रेंड्स जस्ट अ मिनट. हाँ हम यहाँ पढ़ते. तो क्या हो रहा था यहाँ पर देखिए, ही प्लेज, दैट मीन अगर प्ले चेंज हो रहा है, दैट मीन्स ये क्या हो रहा है, फाइनाइट वर्ब. अब कौन सी वर्ब्स होती हैं फाइनाइट वर्ब? फर्स्ट ऑफ ऑल द मेन वर्ब होती है आपकी, इज द मेन वर्ब, एंड आफ्टर दैट इट इज द वर्ब विच चेंजेस अकॉर्डिंग टू द टेंस, पर्सन और नंबर. तो फाइनाइट वर्ब समझ में आया सबको? फाइनाइट वर्ब क्या होता है, इज इट क्लियर एवरीवन? किसी को कोई डाउट है फाइनाइट वर्ब्स क्या होता है? मैं एक एग्जांपल और देती हूँ. देखो सपोज करो मैं इसकी जगह एग्जांपल लेती हूँ सिंग, तो शी सिंग. ओके अब मुझे अगर टेंस चेंज करना है तो मैं क्या करूंगी, शी सैंग. ओके और अगर मुझे नंबर्स चेंज करने हैं और टेंस सेम रखना है तो मैं क्या करूंगी, गर्ल्स सिंग. ओके और अगर मैं इसका गर्ल्स सैंग, नो ओके ठीक है सुनो मेरी बात. इसमें मैंने क्या किया है, अब ये एग्जांपल देखो स्टूडेंट्स अब ठीक है, हाउ इट कुड बी गर्ल्स वाई एग्जांपल. ओके चलो ठीक है, गर्ल्स इसलिए क्योंकि मैं सिंगुलर से प्लूरल बता रही हूँ, दैट्स वाई. ओके अब यहां देखो, शी दैट मीन्स गर्ल, मीन्स सिंगुलर है, सिंगुलर है. अब सिंगुलर को प्लूरल में बताना है तो मैं शीज को नहीं करूंगी, शी रत्न, दैट्स व्हाई आई हैव रिटन देयर गर्ल्स. ओके तो अब देखो शी है दैट मीन्स वन है. ओके चलो फाइन, लेट अस टेक गर्ल ओनली ठीक. तो गर्ल सिंग्स आ गया सपोज करो, ये आपके तीन एग्जाम्पल्स हैं. अब इस इन तीनों एग्जाम्पल्स में जो आपका मेन वर्ब है सिंग, वो चेंज हो रहा है. पहले आपका मेन वर्ब क्या था, सिंग्स था. ओके सेकेंड सेंटेंस में मेन वर्ब क्या हो गया, सिंग हो गया. और थर्ड में सिंग का सेकेंड फॉर्म सैंग हो गया. अगर मैं इसमें हैव ऐड करती हूं, गर्ल्स हैव संग, तो यहाँ पर संग हो जाएगा. ये देखो संग हो जाएगा ये. दैट मीन्स क्या हो रहा है, वर्ब चेंज हो रही है. वर्ब चेंज हो रही है ना, इतना तो आपको क्लियर दिख रहा है कि वर्ब्स आर चेंजिंग. फर्स्ट में सिंग था, देन सिंग, देन सैंग, देन संग, लेकिन है ये सब सिंग का ही टाइप. इतना क्लियर हुआ मधुर मयूर एंड अदर स्टूडेंट्स ऑल्सो? ये चीज क्लियर हुई यहां तक की? Yes, okay. Okay. और जिसको डाउट था उनको दोनों को, मयूर मधुर. ओके क्लियर. अब यहां देखिए जो वर्ब्स चेंज होती हैं उन वर्ब्स को हम कहते हैं फाइनाइट वर्ब्स. तो यहां पर फाइनाइट वर्ब्स हैं ये सारी.
कौन कौन सी जो आपको ब्लू में दिख रही है ना, इसको मैं रेड करती हूँ. जो आपको ब्लू में वर्ब्स दिख रही हैं, वो सब कौन सी वर्ब हैं? फाइनाइट वर्ब्स हैं. क्यों है वो फाइनाइट वर्ब्स? क्योंकि वो चेंज हुई है. वो चेंज हुई है किसके हिसाब से? पहला तो वो टेंस नंबर के हिसाब से चेंज हुआ है. नंबर के हिसाब से कैसे? हम ये जानते हैं, जब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज करते हैं तो हम, अगर सिंगुलर पर्सन होता है तो सिंगुलर पर्सन के साथ हम एस या ये सेट करते हैं, ठीक है. और जब प्लूरल पर्सन होता है तब हम एस और यस ऐड नहीं करते. वही आपको यहाँ दिख रहा है, सिंगुलर पर्सन है गर्ल, यहाँ पर गर्ल है, सिंगल है, इसलिए हमने क्या किया? सिंग्स यूज किया. और जब गर्ल प्लूरल हो गया तब हमने यहाँ पर सिंग यूज किया. दैट मींस जो सिंग वर्ब है वो चेंज हुआ नंबर के हिसाब से. नंबर मींस सिंगुलर प्लूरल के हिसाब से. उसके बाद टेंस के हिसाब से चेंज हुआ. टेंस के हिसाब से कैसे हुआ? यहाँ पर आपका प्रेजेंट टेंस था, यहाँ पर पास्ट टेंस हो गया. पास्ट टेंस में वर्ब चेंज हो गई. प्रेजेंट टेंस में सिंग था, पास्ट टेंस में सैंग हो गया. वर्ब का फॉर्म चेंज हुआ. तो यहाँ पर आपने किसके हिसाब से चेंज किया? टेंस के हिसाब से चेंज किया. ओके. और उसके बाद इवन यहाँ पर भी आप देखो हैव है. हैव मींस परफेक्ट. तो परफेक्ट के हिसाब से भी चेंज हुआ ये. परफेक्ट के हिसाब से भी चेंज हुआ हैव सम. अब इसी तरह पर्सन के हिसाब से भी चेंज होता है. अगर मैं यहाँ पर सपोज करो सेंटेंस लिखती हूँ शी सिंग, और यहाँ पे मैं नीचे लिखती हूँ शी आई सिंग, तो आई सिंग होगा, वो पर्सन के हिसाब से भी चेंज होगा. तो ऐसी वर्ब जो नंबर टेंस या पर्सन के हिसाब से चेंज होती है उसको हम कौन सी वर्ब कहते हैं? फाइनाइट वर्ब कहते हैं. ओके. आई होप मयूर अभी आपको क्लियर हुआ होगा. फाइनाइट वर्ब्स क्लियर हुआ सबको? ठीक है. यस. ओके. तो अब आप यहां देखेंगे. नाउ आई वांट यू टू पे अटेंशन ओवर हियर. यहां पे क्या लिखा है पहले मैं आपको समझाती हूं, देन आई विल टेल यू टू राइट. तो फाइनाइट वर्ब्स क्या होती है? फाइनाइट वर्ब्स चेंज देयर फॉर्म व्हेन देयर इज चेंज इन द नंबर और पर्सन ऑफ द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट के नंबर या पर्सन के में कभी कुछ चेंज होता है. और टेंस ये भी ऐड करेंगे हम. सब्जेक्ट और टेंस, ठीक है. टेंस में नंबर या पर्सन में चेंज होता है. और अगर वर्ब अपना फॉर्म चेंज करती है तो वर्ब आपकी फाइनाइट वर्ब कहलाती है. अ फाइनाइट वर्ब इज अ फॉर्म ऑफ अ वर्ब दैट पहला शोज अग्रीमेंट विद अ सब्जेक्ट. सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब चेंज होती है. ये हमें पता है गर्ल था तो प्लेस था, लेकिन गर्ल्स हो गया तो प्ले हो गया. तो सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब ने अपना फॉर्म चेंज किया. Have different forms in different tenses. Different form में different tenses. मतलब different tenses में अलग अलग form होता है उसका. Present में plays है, past में played है. Okay. उसके बाद a finite verb can end by itself in a sentence. How to identify? That I will tell you, Shri Ratna. पहले आप finite verb सीखो, then I will tell you what is non-finite verb. फिर उनको identify कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी. ठीक है. पहले आप फाइनाइट वर्ब क्या होता है वो पूरी तरह से सीख लो. ओके श्री रत्न. हाँ, तब आगे देखिए. अ फाइनाइट वर्ब कैन स्टैंड बाय इटसेल्फ इन अ सेंटेंस. इसका मतलब ये होता है कि अगर सेंटेंस में सिर्फ एक वर्ब है और वो एक वर्ब फाइनाइट वर्ब है तो सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा. एग्जाम्पल मैं कहती हूँ आई ईट. सेंटेंस कंप्लीट है आई ईट. हाँ ठीक है, कब कंप्लीट है ना, इसमें और कुछ ऐड करना जरूरी तो नहीं है. ओके. इन द सेम वे अगर इसका मैं टेंस चेंज करती हूँ तो आई एट, आई हैव ईटन. ओके. दैट मींस जो फाइनाइट वर्ब है वो अपने आप में कंप्लीट सेंस क्लियर करती है सेंटेंस में. फाइनाइट वर्ब्स आर समटाइम्स कॉल्ड मेन वर्ब या फिर टेंस वर्ब्स. ओके. ये जो लिखा है वो क्लियर हुआ है स्टूडेंट्स? तो नोट इट डाउन एंड वन ऑफ यू प्लीज राइट अ मैसेज. प्लीज टाइप अ मैसेज टू प्राजक्ता. प्राजक्ता प्लीज नोट इट डाउन. थैंक यू श्रीरत्न.
ओके नो प्रॉब्लम. Once it is done, let me know, students. Done. Okay. Okay, Sharmari, no problem. Note it down. Okay. So I think everyone has done. ठीक है आगे बढ़ते हैं students. No. Okay. Okay. Now you write. Mayur, is it done now? Okay. So now pay attention over here. Few examples are written. A child's best friend is his mother. Okay, before that, can you see a chart over here? इसका मतलब क्या है वो मैं आपको समझाती हूँ. Finite verb. Okay. ये depend करता है subject पे. Subject का tense change होता है तो ये verbs भी change होती हैं. ये already हमने देख रखा है. Examples भी देखे हैं हमने. तो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर के हिसाब से चेंज होता है उसकी वर्ब. पर्सन पर्सन के हिसाब से चेंजेस आते हैं. फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन के हिसाब से. देन नंबर सिंगुलर या प्लूरल. गर्ल प्लेस गर्ल्स प्ले. तो जब सिंगुलर प्लूरल नंबर चेंज होते हैं दैट इज सब्जेक्ट का सिंगुलर या प्लूरल चेंज होता है उस टाइम पर भी वर्ब्स चेंज होती है. ठीक है अब एग्जाम्पल देख लेते हैं हम पहले. अ चाइल्ड्स बेस्ट फ्रेंड इज हिज मदर. Now tell me, student, what is the verb in this? और इसमें finite verb कौन सी? क्योंकि सभी finite हैं, तो मुझे बताओ finite verb, which is the finest finite verb in this? First example. Oh, best. Okay. Someone else is okay. What about other students? Come on, tell me. Which is the verb? Two answers I got till now.
आई एम वेटिंग फॉर वन मोर देन आई विल टेल यू द आंसर. सॉरी इज ओके पार्थ. इज. अब देखिए यहाँ पर सही है, इज ही आपका आंसर है. अब पहली बात तो ये हमें पता है इज जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, और जब सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं है, हमने टू बी टू डू ये वर्ब्स भी पढ़ी हैं, तो इज कई बार मेन वर्ब की तरह भी काम करता है. तो यहाँ पर इज एक मेन वर्ब की तरह यूज आ रहा है. अब हमें पता कैसे चलेगा कि ये इज फाइनाइट है कि नॉन फाइनाइट? स्टूडेंट्स कोई भी लिखेगा नहीं अभी, आप सब लोग सुनेंगे. आई विल गिव यू टाइम टू राइट. ओके देयरफॉर लिसन. हाँ अब यहाँ पर पता कैसे चलेगा कि इज फाइनाइट है कि नॉन फाइनाइट? बेस्ट ऑप्शन है, आप यहाँ पर देखो बेस्ट फ्रेंड है. फ्रेंड की जगह अगर मैं लिखती हूँ फ्रेंड्स, सपोज आई हैव रिटन ओवर हियर फ्रेंड्स, तो क्या यहाँ पर इज आएगा? नहीं. तब क्या आएगा यहाँ पर इसकी जगह? व्हाट विल कम ओवर हियर? क्यों? क्योंकि हमें पता है फ्रेंड्स आर, फ्रेंड्स के साथ दैट मीन्स प्लूरल के साथ भी यूज आर और सिंगुलर के साथ इज यूज करते हैं, तो वर्ब चेंज हो जाती, वर्ब चेंज हो रही है दैट मीन्स फाइनाइट. ओके अभी हम इसको इजी करते हैं. फर्स्ट एग्जांपल क्लियर हुआ एवरीवन? अब सेकंड एग्जांपल देखो, वी रॉब बैंक. अब मुझे बताइए सेकंड सेंटेंस में, सेकंड एग्जांपल में कौन सी वर्ब फाइनाइट वर्ब है? रॉब, करेक्ट. ओके थर्ड में आई प्ले क्रिकेट. रॉब, करेक्ट. थर्ड सेंटेंस आई प्ले क्रिकेट. प्ले, करेक्ट. ही रन्स अ माइल डेली. प्ले, करेक्ट. रन्स, करेक्ट. एप्पल्स आर हेल्दी. आर, करेक्ट. आई एट द आइसक्रीम विच वॉज डिलीशियस. ओके करेक्ट. आर. नाउ लास्ट वन टेल मी. आई एट द आइसक्रीम विच वॉज डिलीशियस. पूरा सेंटेंस रीड करेंगे आप लोग. एट और वॉज, करेक्ट. देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर दो वर्ब्स हैं और दोनों ही फाइनाइट वर्ब्स हैं. फर्स्ट तो है एट, क्योंकि ईट, एट, ईटन, तो एट. और विच वॉज, अगर यहाँ पे आइसक्रीम्स होता तो यहाँ पर विच वर होता. तो यहाँ पर जो लास्ट सेंटेंस है उसमें दो वर्ब्स हैं आपकी नॉन फाइनाइट वर्ब. पहला है एट और सेकेंड है वॉज. नाउ नोट डाउन दीज एग्जाम्पल्स एंड आई वॉन्ट टू मेक दिस चार्ट ऑल्सो. Done. Okay. They play football. Play. Correct, Shiratan.
दे गो टू मार्केट गो करेक्ट मयूर करेक्ट श्री रत्नम डन ओके व्हाट अबाउट अदर स्टूडेंट्स स्टूडेंट शैल आई मूव अहेड Done. Okay. Madhur, my mother makes, rather prepares. Makes करो बेटा उसको. Done. ठीक है आगे बढ़ते हैं हम. So आगे बढ़ने से पहले let me make it clear to you. अब finite तो आप लोगों ने देख लिया. ठीक है. Non finite क्या होता है? Obviously बात है फाइनाइट का अपोजिट इज नॉन फाइनाइट ओके नाउ एग्जाम्पल से समझते हैं हम ओके कैन यू प्लीज सेंड स्लाइड्स ऑन ग्रुप प्लीज ओके आई विल सी आई वॉन्ट टू गो पुणे सेंटेंस है आई वॉन्ट टू गो पुणे ओके सेकेंड लेट मी चेंज द पर्सन फर्स्ट आई सेम हम ही को यूज करते हैं टेंस सेम करते हैं ठीक है प्रेजेंट प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट टेंस ही वॉन्ट्स टू गो पुणे नाउ लेट्स चेंज नंबर तो स्टूडेंट्स सपोज करो वॉन्ट टू गो पुणे नाउ लेट अस चेंज टेंस शी चलो आई ले लेते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है आई वॉन्टेड टू गो पुणे ओके आई हैव गोन नहीं आई हैव गोन नहीं बैठेगा आई हैव वॉन्टेड आएगा फिर आई हैव वॉन्टेड टू गो पुणे अब यहाँ देखिए आप लोग यहाँ पर दो वर्ब्स हैं सभी सेंटेंसेस देर आर टू वर्ब्स फर्स्ट वर्ब है वॉन्ट ओके जो सब जगह चेंज हो रही है पहले वॉन्ट था देन वॉन्ट्स हुआ अगेन वॉन्ट हुआ ओके देन वॉन्टेड हुआ अगेन वॉन्टेड हुआ दैट मीन्स वर्ब जो है वो चेंज हो रही है ओके लेकिन यहाँ पर और भी एक वर्ब है जो चेंज नहीं हो रही है दैट इज गो और स्पेशली मैं टू गो लेती हूँ दोनों साथ में या फिर चलो ठीक है लेट अस टेक गो ओनली नाउ ये जो वर्ब है गो ये चेंज नहीं हो रही है इट इज सेम एवरीवेयर तो अब आपको समझ में आएगा कि नॉन फाइनाइट वर्ब्स कौन सी होती हैं नॉन फाइनाइट वर्ब्स वो होती हैं इट्स ओके श्री रत्न तो नॉन फाइनाइट वर्ब्स कौन सी होती हैं वो होती हैं जो कि नंबर पर्सन या टेंस के हिसाब से चेंज नहीं होती अब यहाँ देखिए दो वर्ब्स क्लियरली मेंशन है वॉन्ट वॉन्ट और गो अब यहाँ पर गो जो है जो ग्रीन में है वो सब सेम है उसमें कहीं भी गो गोन वेंट गोइंग नहीं लिखा ओके बट यहाँ पर जो वॉन्ट है वो सब जगह चेंज हो रहा है तो जो चेंज होता है वो हमें पता है फाइनाइट है लेकिन जो चेंज नहीं होता वो कौन सा होता है नॉन फाइनाइट आप इसी तरह अगर मैं आपसे कहती हूँ example let me give you I like to cook food okay अब यहाँ पर I like to cook food के बाद अगर हम sentence लेते हैं I की जगह again he तो he like और बाकी sentence तो वही आएगा to cook food she liked to cook food
दैट मीन्स यहाँ पर क्या हो रहा है, जो कुक है वो आपका सेम हो रहा है, वो चेंज नहीं हो रहा. दैट मीन्स जो कुक है यहाँ पर लास्ट थ्री सेंटेंसेस में कुक कौन सी वर्ब हो गई आपकी, नॉन फाइनाइट वर्ब. तो स्टूडेंट्स आपको नॉन फाइनाइट वर्ब समझ में आई? What do you mean by non-finite verb? Is it clear to everyone? Yes. Okay. Aisa koi student isko clear nahi ho, that student can reply me. Okay. So I hope aapko non-finite verb clear hui hai. So ab hum aage badhte hain isme. Now I want you to note down. First of all, listen to me everyone. Then I will ask you to note down. So non-finite verbs kaun si hoti hain? नॉन फाइनाइट वर्ब्स वो वर्ब्स होती हैं जो कभी अपना फॉर्म चेंज नहीं करती हैं. दे डू नॉट चेंज देयर फॉर्म व्हेन द नंबर और पर्सन ऑफ द सब्जेक्ट चेंज. जब नंबर या पर्सन, जो सब्जेक्ट है उसका नंबर या पर्सन चेंज होता है, उस टाइम पर ये वर्ब्स चेंज नहीं होती हैं. ओके, एट द सेम टाइम दे डू नॉट चेंज देयर फॉर्म इन डिफरेंट टेंसेज. यहाँ तक कि टेंस चेंज होने पर भी वो अपना फॉर्म चेंज नहीं करती है. ओके, अब ये कौन कौन सी होती है? पहली चीज, वो हमेशा सेम होती हैं. ओके, ऑब्वियसली बात है, आपने अभी एग्जाम्पल देखा, इसमें हमने देखा था टू कुक. तो टू कुक सब में सेम था, चाहे वो ही आप ही सब्जेक्ट लोगे, आई लोगे, या स्टूडेंट्स कुछ भी लेंगे, राइट? तो वो हमेशा सेम रहेगा इसका फॉर्म. They do not show a distinction in number, person or tense. Number, person या tense में कोई भी change नहीं show होता है इसमें. Normally they cannot stand as the main verb. अब ये point मैं आपको बताती हूँ students. देखिए यहाँ पर, अब जैसे यहाँ पर sentence I want to go. अगर मैं यहाँ पर सिर्फ लिखती हूँ I want. Okay, sentence it is okay ना, means we can understand I want. But अगर मैं लिखती हूँ I go पुणे, तो क्या इस सेंटेंस का कुछ मतलब होगा? आई गो पुणे, नहीं. प्लीज एक्सटेंड 10 मिनट्स. ओके, वेट देन. ओके स्टूडेंट, विल डू वन थिंग, हम ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, देन यू कैन लीव. ओके, नो नीड ऑफ स्टेइंग टिल 10 मिनट्स, बट एटलीस्ट ये जो टॉपिक है ये क्लियर हो जाएगा, देन यू कैन, इट मे टेक 5 मिनट्स. ओके विदम, यस. ओके, देखिए तो यहाँ पर आई वॉन्ट वो अपने आप में कंप्लीट है, बट आई गो पुणे इज नॉट सेंसेबल, इट इज इनकम्प्लीट. तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है? That it cannot stand alone. Okay, normally these sentences or these verbs cannot stand alone in a sentence. इसको किसी तो sentence की, किसी दूसरी main verb की जरूरत होती है. Okay, now students, इसका जो writing work है that you can do tomorrow, no problem. Finite, non-finite, दोनों verbs clear हुआ. Is there anyone who is having any doubt? Writing work will do tomorrow, no problem. किसी को कोई डाउट है फाइनाइट या नॉन फाइनाइट वर्ब्स में? नो डाउट. ओके, नो मीन्स आई होप नो डाउट होंगे वेदांत, राइट? अ होमवर्क आई विल सेंड यू श्रीरत्न, आई विल गिव यू होमवर्क. नो, ओके ओके ओके, सो नाउ यू कैन लीव, नो प्रॉब्लम. ओके, गुड बाय एवरीवन. मिस और सेंड द, ओके आई विल सेंड दिस. Goodbye, goodbye everyone. And you can leave the meeting now. Last slide screenshot. Sriratna, main aapko kal dikhaungi na beta, to aap us time likh lena, otherwise aap fir wait karoge jab dusre students likhenge us time. Okay? Bye bye.